would stay up all night praying, hoping I can help my people. Now that I do, everything changed. I grew up around the dope dealers, cold-blooded killers. I just never hesitate to go and put a hold in you. Whole things, I done seen them whole things. Living life lavish, yeah. Different car, same country, different week. I'm in the top floor, chilling in the suite. Big cigars, breaking down the social sweets. Rolling up grape tape until I'm asleep. हेलो, मेरा नाम है R Broll। आज हम बात करेंगे insta360 एक्शन मॉड्यूलर कैमरा के बारे में, जो मैंने अभी 2 दिन पहले ख़रीदा है। Here it is। मैंने लिया है 1 इंच एडिशन, जिसमें 1 इंच का मतलब है कि इसमें जो सेंसर है वो 1 इंच है। जितने भी अभी तक एक्शन कैमरा आए हैं उनमें सबसे बड़ा सेंसर है, और जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियोज़ में आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि सेंसर के बड़ा होने का क्या फ़ायदा होता है। जितना ज़्यादा बड़ा होगा उसकी नाइट फोटोग्राफी की क्षमता ज़्यादा अच्छी होगी और उतनी ज़्यादा आपको अपने इमेजेस में डिटेल्स मिलेगी। I just wanted to buy it because इसमें स्टेबलाइजेशन काफ़ी अच्छा है। It's just a fun camera to use। इसमें एक और मॉड आता है जो which looks like this। इसको आप काफ़ी आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं और इससे आपको 360 व्यू आता है। देयर इज़ अ टेक्नोलॉजी अवेलेबल। अगर कैमरा कंपनी चाहे तो वो अपने कैमरे में स्टेबलाइजेशन को बेहतर कर सकती है, बट आई डोंट नो व्हाई सम कंपनीज डू नॉट डू दैट। मे बी दे ऑलरेडी हैव गिम्बल एज अ सेकेंडरी प्रोडक्ट विच दे वांट देयर कस्टमर्स टू परचेज। लाइक फॉर एग्जांपल फूजी के 1-2 कैमरा है जिसमें स्टेबलाइजेशन इज जस्ट अमेजिंग। व्हेन यू वॉक यू बेली नोटिस एंड यू डू नॉट नीड द गिम्बल एनीवेज। मेरा इसको लेने का मकसद यही था क्योंकि इसका स्टेबलाइजेशन काफ़ी अच्छा है, और जब भी मैं बाहर ट्रैवल करता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि मेरे पास कम से कम गियर्स हो। कम से कम गियर्स में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी क्वालिटीज़ की इमेजेस और वीडियोस और कंटेंट्स बनाने की मेरी कोशिश रहती है। इस वीडियो में मैंने ऑलरेडी टाइम स्टैम्प्स दिए हुए हैं। मैंने लिया है 1 इंच एडिशन। इसके अंदर 3 मेन पार्ट है। एक है इसका ब्रेन विच इज़ लाइक अ मॉड, दूसरा है इसका 1 इंच लेंस, और तीसरी इसकी बैटरी है। और जहाँ तक मैंने इसके बारे में मुझे नॉलेज है, इसका बैटरी बैकअप होता है 1 घंटे का। 1 इंच फॉर दोज डिमांडिंग फोटोग्राफर्स को बेस्ट ऑफ द बेस्ट क्वालिटी चाहिए अपने फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी से। मेरे पास ऑप्शन था DJI Osmo Pocket या GoPro, and there are other bunch of action cameras as well available in the market. If you see the overall features which was required for the kind of work which I do, so I just went for this option. मेरे पास दूसरा लेंस है, इसको भी मैं आपको लगा के दिखाऊंगा। ये मैंने अलग से परचेज़ किया है। हालांकि इसमें और एक ऑप्शन होता है जिसमें आप इन दोनों को साथ में ले सकते हैं, बट जहाँ पे मैं हूँ वहाँ पे इट वाज नॉट अवेलेबल एट द मोमेंट एंड आई वाज वेरी इम्पेशेंट। और हाँ, मैंने ये एक सेल्फी स्टिक भी ली है जिसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा हो सकती है अगर आप इसको खींचो तो, बट एनीवेज selfie stick is just a selfie stick. There's no other option here. इसमें कोई बटन नहीं है. It's just simply there so that you can do some bullet timing shots with this. And also ये invisible हो जाती है जब आप फोटो लेते हैं तो आपको ये दिखती नहीं है। That's really a fun thing to do. इसमें एक फीचर है जिससे हम ब्लूटूथ वायरलेस ईयरबड्स को भी कनेक्ट कर सकते हैं और उसके साथ आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। हालांकि मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा, बट I will do that test as well in this video. Start doing the unboxing. ओके, सो तो डब्बा है कुछ इस तरह से। ये जो लिया हुआ है मैंने, ये है insta360 1R इंटरचेंजेबल लेंस एक्शन कैम। इट्स इज को-इंजीनियर्ड विद लाइका। फटाफट से देख लेते हैं कि इसके ऊपर फीचर्स क्या क्या दी हुई है। इसमें है 5.3 रिकॉर्डिंग, 30 fps, 4K 60 fps। इसमें 19 मेगापिक्सल कैमरा है और इसमें है फ्लो स्टेट स्टेबलाइजेशन। इसके अंदर एक इनबिल्ट डिजिटल टेक्नोलॉजी है जो अपने आप फुटेज को स्टेबल रखती है और वाटरप्रूफ अप टू 5 मीटर। इट सेज देयर इज इट्स अप टू 16.4
feet. And voice control feature, I'm not sure how that works, we will find that out. इसमें 4 से 5 कुछ कमांड होती है जिसको हम यूज़ करके कैमरे को ऑपरेट कर सकते हैं, उसको बोल सकते हैं फ़ोटो लेने के लिए, रिकॉर्ड करने के लिए, रिकॉर्डिंग स्टॉप करने के लिए, या अपने किसी सब्जेक्ट को फोकस करने के लिए. सो ऐसे 3 से 4 इसमें वॉइस कमांड है. रिवर्सिबल टच स्क्रीन विच बेसिकली मीन्स इसमें एक ही साइड पे डिस्प्ले है लेकिन आप उसको इंटरचेंजेबल कर सकते हैं. अडेप्टिव डिज़ाइन, ऑब्वियसली दैट मीन्स दैट इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है. मेरे ख्याल से ये दोनों फीचर एक ही कैटेगरी में आती है. हाइपरलैप्स है, अगर इसके हाइपरलैप्स को ठीक से काम करना है इसका मतलब है कि इसकी स्टेबिलिटी काफ़ी स्पॉट ऑन होनी चाहिए. We will find that out once we will open this and once we will have a in field test. इसमें HDR फोटो की फीचर भी है और नाइट शॉट है. So night shot is obviously something which governed by the software which is inside the camera. फटाफट से बॉक्स को ओपन कर लिया जाए. इसमें कुछ तस्वीरें दी हुई है कलरफुल सी. व्हाट्स इनसाइड द बॉक्स, तो इसमें जो भी चीज़ें ब्लर है ये आप एज एन एसेसरी परचेज कर सकते हैं, विच इज़ अगेन काइंड ऑफ लाइक अ मार्केटिंग स्ट्रैटेजी हियर. एक कोर है विच इज़ इट्स ब्रेन, इसमें एक बैटरी है और इसमें एक 1 इंच लाइका इंजीनियर लेंस है. लेट्स ओपन एंड लेट्स फाइंड आउट. Okay, so we have this. In case I want to return this, if I don't like it, I have like 14 days जिसमें मैं इसको वापस कर सकता हूँ. तो ये उसकी एक एप्लीकेशन है और यहीं पे हमारा ये मॉड्यूलर कैमरा दिया हुआ है जो काफ़ी अच्छे तरीके से अंदर बैठा हुआ है. यहाँ पे मेरे ख्याल से इसका चार्ज करने का पोर्ट होगा और इसके अंदर आपका मेमोरी कार्ड होता है. ओके, दिस इज़ द 1 इंच लेंस और ये रही इसकी बैटरी. इसमें एक डब्बा भी है, देखते हैं इसके अंदर क्या है. इसके अंदर आपको मिलते हैं कुछ मैनुअल्स और इसमें आपकी USB-C पोर्ट है which obviously is going to be used to connect the device with the laptop as well as for charging. और इसके अंदर एक केज दिया हुआ है जिसको आप लगा के सेल्फी स्टिक के साथ इसको अटैच कर सकते हैं. एंड लेट्स सी हाउ दैट वर्क्स. ओके, सो यू डू दिस एंड इसमें ढक्कन खुल जाएगा आपका और जब आप इसको यूं करेंगे तो there you go, and then you can easily go ahead and put it like this. ये बंद नहीं हो पा रहा था क्योंकि ये लेंस जो है यहाँ से खुल जाता है. एनीवेज अभी फ़िलहाल मैं इसको खोलना वगैरह बाद में करूँगा. फ़िलहाल हम देखते हैं कि इसको बंद कैसे करते हैं. सो यहाँ से जाके आई थिंक यहाँ से क्लिक हो जाएगा एंड दैट्स प्रीटी मच इट. इसके लिए आप इस स्विच को यहाँ पे डाल के इसके साथ इसको स्क्रू को टाइट कर सकते हैं और यहाँ पे इसको आपको एक स्क्रू करने की जगह मिल जाएगी जिससे आप हमारी सेल्फी स्टिक के साथ अटैच कर सकते हैं. और इस सेल्फी स्टिक की खासियत ये है कि ये जब आप शॉट लेते हैं तो कैमरे के एकदम नीचे की तरफ होती है, इसलिए ये शॉट में नहीं आती है. सो बिकॉज ऑफ दिस इट लुक्स लाइक यू डू नॉट हैव एनीथिंग इन योर हैंड. सो दैट्स इट. आई थिंक दिस इज़ ऑल आई हैव इन माई पैकेज. इसके अंदर कुछ और चीज़ें भी है, मुझे नहीं लगता वो कुछ काम की है. और इसके साथ मैंने अलग से परचेज़ किया है 360 डिग्री कैमरा जो भी एक तरह का एक मॉड है, वो आप इसमें अटैच कर सकते हैं. आपको दिखा देता हूँ अटैच कैसे होता है. उसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे एक छोटा सा स्विच है, उसको आप दबा के अनप्लग कर सकते हैं और यहाँ से आप इसको खींच के अलग कर सकते हैं. और यहाँ इसको आपको दोबारा अटैच करना है. इस फिलहाल हम इसको मेक श्योर यू डोंट टच दिस पार्ट मच ऑफन क्योंकि जिस तरह से इसका डिज़ाइन है आपकी उंगलियां ना चाह कर भी वहाँ पे लग सकती है. सो आई थिंक दैट्स व्हाई दे हैव गिवन दिस cloth as well to
clean the dust off or the fingerprints. Okay, this part is fine. ये वाला पार्ट इसके साथ कनेक्ट होगा और इसको and that's it. ये स्विच ऑटोमेटिकली इस तरफ हो गया. आपको क्लिक की आवाज आई, इसका मतलब ये अब बंद हो चुका है. थोड़ा सा इसमें से shakiness है. I'm not sure why, but anyways, so that's about it. Okay, so मैंने notice कि अब मेरा field of view काफी ज़्यादा wide हो चुका है. कोई भी माइक कनेक्टेड नहीं है इस वक्त. जो भी साउंड इस वक्त आप सुन रहे हैं वो इसी छोटे से कैमरे से आ रही है और काफ़ी ज़्यादा वाइड है द फील्ड ऑफ व्यू. And this is the 1-inch edition right now. Yeah, right now I'm doing this recording in 4K 60 FPS. Lighting वगैरह में कोई changes नहीं है और मेरी sound भी I think कुछ ना कुछ तो आपको difference लग ही रहा होगा. And now I will try and connect these Bluetooth earphones. इसमें एक feature है जिसको आप Bluetooth के through इनको लगा सकते हैं. So that you can walk around and audio quality would remain the same. So let's try and see. First I'll see how I can connect these. It will take a little bit of time because I'm doing this for the first time. Hello. So right now I managed to connect these Bluetooth earbuds and I hope the moment मैं इनको इस box से निकालूंगा मैं अपने आप कनेक्ट हो जाऊंगा कैमरे से और इसका जो वॉइस इंटरफेस है वो भी चेंज हो जाएगा. सो लेट्स सी इट वर्क्स. ऑब्वियसली मुझे इस वक्त कुछ सुनाई नहीं दे रहा है क्योंकि इसमें एक नॉइस रिडक्शन फीचर भी है. तो आई होप कि इस वक्त माइक काम कर रहा है. लेट मी नो अगर माइक में आपको कुछ चेंजेस दिखने को मिल रहे हैं. क्या मेरी क्वालिटी में कुछ ऊपर नीचे है या नहीं है. I don't know. I guess I'm just shooting in the dark right now. इसमें जो एक दी हुई है वॉइस कमांड की उसको भी एक बार चेक कर लेते हैं. मैं अब इस कैमरे को कमांड दूंगा कि वो रिकॉर्डिंग करनी स्टॉप कर दे. So let's see if it's able to pick my voice command and do what I want it to. Stop recording. Stop recording. Stop recording, camera. It looks like that does not work. I'm not sure why. Stop recording. Alright, so back to my mirrorless camera. So how do I think so far? I think काफ़ी ज़्यादा गर्म हो चुका है. हालांकि मैंने इसको ज़्यादा देर तक यूज़ नहीं किया है, but I presume that's normal. It's not gonna switch off in such a short time. Okay, so that's it for today. फिलहाल इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं. धन्यवाद अपना समय देने के लिए और मिलते हैं अगले वीडियो में.